एक हरे भरे जंगल में एक तोता अपने नन्हे बच्चे के साथ रहता था। तोता रोज दूर दूर उड़कर फल लाता और अपने बच्चे को उड़ना सिखाता। एक दिन बच्चे ने डर के कारण उड़ने से मना कर दिया। तोते ने प्यार से कहा, डर से कभी आगे नहीं बढ़ा जाता। यह सुनकर बच्चे ने हिम्मत की और पहली बार पंख फैलाए। वह थोड़ी दूर उड़कर गिर पड़ा, लेकिन तोता उसे संभाल लिया। धीरे धीरे बच्चा उड़ना सीख गया। दोनों खुशी से आकाश में उड़ने लगे। सीख: माता पिता का प्यार और हिम्मत